ख्वाबों के अंधेरों में पैदा हुआ। जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सारवा सिद्धि जगा ले पता। बचपनी का संतर जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, श्रृंखला से बाहर अभी दीप गया। हीरो भी जो है विलेन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। इस जगह पे आके अब कुछ भी हो सकता, विष से भी ही मुंह पर वचन लगा। सपनों का शहर या दर्द की वादी, दिल से सुनो उसका एक ये साथ बहा। गहराई से उभर कर देखो तो जरा, सन्नाटा भी क्यों चीख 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 ये बता। इस दुनिया के कोनों में जहां शहरों का शोर नहीं पहुंचता, जीवन धीरे धीरे चलता था। लेकिन इस गांव धार निवास की साधारणता के पीछे छिपे थे अनदेखे साये। धार निवास गांव की तंग गलियों में, जहां मिट्टी की खुशबू और गर्मजोशी भरी मुस्कानें एक दूसरे से मिलती थीं। अरे सर्वसिद्धि, तुम हमेशा मदद के लिए आगे रहते हो। गांव का असली आशीर्वाद हो तुम। गांव मेरा परिवार है, हम एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा। सर्वसिद्धि की इस सादगी और निस्वार्थता ने उन्हें गांव वालों के दिलों में एक खास जगह दी थी। जहां दुनिया शांति में डूबी हुई थी, वहीं सर्वसिद्धि के मन में एक तूफान उठ रहा था। सवाल बवंडर की तरह घूम रहे थे, जिनके उत्तर अज्ञात की परछाई में छिपे हुए थे। उनके सपनों की गहराइयों में एक आवाज उन्हें बुला रही थी, भाग्य की एक फुसफुसाहट जो उनके जीवन को हमेशा के लिए बदल देगी। विरासत को जागृत करो। ये छवियां मुझे क्यों सताती हैं, ये इतनी वास्तविक क्यों लगती हैं, जैसे ये मुझसे जुड़ी हुई हों। यह पुकार क्या है, ऐसा क्यों लगता है कि यह मेरी समझ से परे कुछ है। अपने मन की अशांति के बीच मंदिर सर्वसिद्धि के लिए एक शरण स्थली था। मंदिर की घंटियों की लयबद्ध ध्वनि, दीपों की टिमटिमाहट और धूप की सुगंध ने उनके भीतर यहां भगवान की उपस्थिति में सर्वसिद्धि के बेचैन विचार मौन हो जाते थे। उनके सवालों का बोझ जैसे हल्का हो जाता। मेघा, मैंने फिर वही सपना देखा, सांप, वेदी और एक आवाज। यह मुझे जंगल की ओर खींच रही है। जंगल अभिशप्त है, वहां जाने वाले कभी वापस नहीं आते। मुझे जाना होगा। अगर मैं इसे नजरअंदाज कर दूं तो मैं कभी सच्चाई नहीं जान पाऊंगा। चेतावनियों के बावजूद सर्वसिद्धि ने फुसफुसाहट का पीछा किया, जो उन्हें जंगल के केंद्र की ओर खींच रही थी। एक ऐसा स्थान जहां अतीत और वर्तमान का मिलन होता है। ये नक्काशियाँ, ये मेरे सपनों से मेल खाती हैं। ये मुझे क्या बताने की कोशिश कर रही हैं। यह स्थान, ये किसी का इंतजार कर रहा था, मेरा। भीतर की हवा ऊर्जा से भारी थी।
हर कदम उन्हें एक ऐसे सत्य की ओर खींच रहा था जो सदियों से दफन था। अंधेरे और धुंध के बीच एक संरचना सामने आई जो प्राचीन रहस्यों को अपने अंदर समेटे हुए थी। यह वही स्थान है जिसने मुझे बुलाया। अगर मैं इसे छूं तो क्या होगा? और उसी क्षण सर्वसिद्धि के जीवन का सबसे बड़ा रहस्य जाग उठा। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? अराजकता के बीच सर्वसिद्धि की नियति प्रकट हुई। सर्पों के राजा भगवान शेषनाग प्रकट हुए। सर्वसिद्धि, समय आ गया है। तुम्हें तुम्हारे भाग्य का सामना करना होगा। तुम्हारे अंदर की शक्ति केवल तुम्हारे लिए नहीं बल्कि इस संसार की रक्षा के लिए है। लेकिन क्यों? मैं कौन हूँ और यह शक्ति मुझे क्यों दी गई है? यह शक्ति तुम्हारे भीतर जागृत हुई है क्योंकि यह सृष्टि तुम्हारी आवश्यकता महसूस कर रही है। सत्य और असत्य के बीच की लड़ाई में तुम वह दीपक हो जो अंधकार को मिटा सकता है। उस क्षण में सर्वसिद्धि सिर्फ इंसान नहीं रहे, वह एक खोई हुई विरासत के वाहक बन गए। तुमने नाग शक्ति को जगा दिया नश्वर, इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। अगर यह शक्ति मेरी है तो मैं इसका उपयोग अपनी रक्षा के लिए करूंगा। जिसे तुम कमजोर समझते हो वही तुम्हारे विनाश की शुरुआत करेगा। तैयार हो जाओ, क्योंकि अब लड़ाई सिर्फ मेरी नहीं, धर्म और सत्य की है। जग के अंधेरों में पैदा हुआ जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सारवा सिद्धि जगा ले पता। बदफनी का संत जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, श्रृंखला से बाहर अभी जीत गया। हीरो भी जो है विलन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। इस जगह पे आके अब कुछ भी हो सकता, विष से भी मुंह पर वचन लगा। सर्वनाश के बीच एक नई शक्ति का उदय हुआ, लेकिन हर शक्ति के साथ आता है एक परीक्षण। जग के अंधेरों में पैदा हुआ जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सारवा सिद्धि जगा ले पता। बदफनी का संत जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना,
श्रृंखला से बाहर अभी बीत गया, हीरो भी जो है विलेन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। इस जगह पे आके अब कुछ भी हो सकता, विष से भी ही मुंह पर वचन लगा। सपनों का शहर या दर्द की वादी, दिल से सुनो उसका एक ये साथ बहा। गहराई से उभर कर देखो तो जरा, सन्नाटा भी क्यों चीख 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 ये बता। जग के अंधेरों में पैदा हुआ, जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सारवा सिद्धि जगा ले पता। बचपनी का संतर जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, श्रृंखला से बाहर अभी बीत गया, हीरो भी जो है विलेन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। इस जगह पे आके अब कुछ भी हो सकता, विष से भी ही मुंह पर वचन लगा। सपनों का शहर या दर्द की वादी, दिल से सुनो उसका एक ये साथ बहा। गहराई से उभर कर देखो तो जरा, सन्नाटा भी क्यों चीख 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 ये बता। सूरज की पहली किरणों ने गांव को रोशन किया, लेकिन सन्नाटा टूटने का नाम नहीं ले रहा था। सर्वसिद्धि गिल्ट और उलझन से भरा अपने कंधों पर विनाश का बोझ लिए लौट रहा था। मैंने ये जानबूझकर नहीं किया, सब अचानक हुआ। वही है जिसके शरीर पर वो चमकते निशान हैं। सुना है इसने जंगल में कुछ अनहोनी देखी, इसके बाद ही सब बदल गया। अरे वाह, ये देखो कौन आया है। इस बार तुमने क्या कर डाला? तुमसे मिलकर अच्छा लगा मेघा। मैंने कुछ ऐसा जगाया जिसे मैं संभाल नहीं पाया। शायद। सर्वसिद्धि, तुम कब समझोगे कि तुम हर चीज में सर के बल कूद पड़ते हो? तुम सोचती हो कि मैंने ये सब जानबूझकर किया। मेरे अंदर कुछ जागा और अब ये रुकने का नाम नहीं ले रहा। मेघा के शब्द अक्सर तलवार से भी ज्यादा तेज होते थे, लेकिन उनके पीछे हमेशा एक ख्याल रहता था। वह सर्वसिद्धि में वह देखती थी जो खुद सर्वसिद्ध नहीं देख पाता था। शायद। सर्वसिद्धि, तुम कब समझोगे कि तुम हर चीज में सर के बल कूद पड़ते हो? बैठो। तुम्हारा चेहरा देखकर लग रहा है कि तुम किसी तूफान से होकर आए हो। ये कलाकृति, ये किसी भी चीज से पुरानी है जो हमने देखी है, और ये तुम्हारे प्रति प्रतिक्रिया कर रही है। इसका मतलब क्या है? मैंने तो कुछ नहीं मांगा था। इसका मतलब है कि तुम्हारा जुड़ाव किसी महान शक्ति से है। नागधारी, ये सिर्फ एक कहानी नहीं है। सर्वसिद्धि, ये अब तुम्हारी सच्चाई है। जैसे ही मेघा ने पुराने स्क्रॉल खोले, उनके शब्द एक शक्ति और जिम्मेदारी की कहानी कहने लगे। सर्वसिद्धि सुन रहा था, लेकिन उसका मन अभी भी उलझा हुआ था। कुछ आ रहा है, देखो, पेड़ों को देखो। ये वही चीज है ना? वही जो तुमने जंगल में देखी थी। नहीं,
ये उससे भी बदतर है। ये सिर्फ आ नहीं रहा, ये यहाँ है। अगर ये वैसा ही है जैसा तुमने सामना किया था तो हम बड़ी मुसीबत में हैं। हवा भारी हो गई थी, जैसे जंगल में कुछ जीवित हो गया हो। एक काली आकृति उभरी, ऐसी ताकत जो गांव वालों ने कभी नहीं देखी थी। नागधारी, तुम कुछ भी नहीं हो, संतुलन टूटेगा। तुम इसे रोक नहीं सकते, जो आने वाला है। सर्वसिद्धि, ध्यान केंद्रित करो, इसे तुम पर हावी मत होने दो। मैं हार नहीं मानता, मैं इस गांव से और न खुद से। गांव अभी सुरक्षित था, फिलहाल के लिए। लेकिन जैसे ही सर्वसिद्धि ने अंधेरे जंगल की ओर देखा, वह जानता था कि असली लड़ाई अभी बाकी है। जंगल के अंधेरों में पैदा हुआ, जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सर्वा सिद्धि जगा ले पता। नवनी का संतरा जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, शिकला से बाहर रंगे जीत गया। हीरो भी जो है विलन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। पे आके अब कुछ भी हो सकता, विश्व से वहीन पर वचने लगा। सपनों का शहर या दर्द की वादी, दिल से सुनो उसका एक ये साथ बहा। गहराई से उभर कर देखो तो जरा, सन्नाटा भी क्यों चीख चीख ये बता। कदम जो रखा फिर लौटना न भूलना, नागराज की कहानी रहे सदा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, शिकला से बाहर अब ये जीत गया। हीरो भी जो है विलन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना।
इस दुनिया के कोनों में जहां शहरों का शोर नहीं पहुंचता, जीवन धीरे धीरे चलता था। लेकिन इस गांव धार निवास की साधारणता के पीछे छिपे थे अनदेखे साये। धार निवास गांव की तंग गलियों में, जहां मिट्टी की खुशबू और गर्मजोशी भरी मुस्कानें एक दूसरे से मिलती थीं, अरे सर्वसिद्धि, तुम हमेशा मदद के लिए आगे रहते हो। गांव का असली आशीर्वाद हो तुम। गांव मेरा परिवार है। हम एक दूसरे की मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा? सर्वसिद्धि की इस सादगी और निस्वार्थता ने उन्हें गांव वालों के दिलों में एक खास जगह दी थी। जहां दुनिया शांति में डूबी हुई थी, वहीं सर्वसिद्धि के मन में एक तूफान उठ रहा था। सवाल बवंडर की तरह घूम रहे थे, जिनके उत्तर अज्ञात की परछाई में छिपे हुए थे। उनके सपनों की गहराइयों में एक आवाज उन्हें बुला रही थी, भाग्य की एक फुसफुसाहट जो उनके जीवन को हमेशा के लिए बदल देगी। विरासत को जागृत करो। ये छवियां मुझे क्यों सताती हैं? ये इतनी वास्तविक क्यों लगती हैं? जैसे ये मुझसे जुड़ी हुई हों। यह पुकार क्या है? ऐसा क्यों लगता है कि यह मेरी समझ से परे कुछ है? अपने मन की अशांति के बीच मंदिर सर्वसिद्धि के लिए एक शरण स्थली था। मंदिर की घंटियों की लयबद्ध ध्वनि, दीपों की टिमटिमाहट और धूप की सुगंध ने उनके भीतर यहाँ भगवान की उपस्थिति में सर्वसिद्धि के बेचैन विचार मौन हो जाते थे। उनके सवालों का बोझ जैसे हल्का हो जाता। मेघा, मैंने फिर वही सपना देखा। सांप, वेदी और एक आवाज। यह मुझे जंगल की ओर खींच रही है। जंगल अभिशप्त है, वहां जाने वाले कभी वापस नहीं आते। मुझे जाना होगा। अगर मैं इसे नजरअंदाज कर दूं तो मैं कभी सच्चाई नहीं जान पाऊंगा। चेतावनियों के बावजूद सर्वसिद्धि ने फुसफुसाहट का पीछा किया, जो उन्हें जंगल के केंद्र की ओर खींच रही थी। एक ऐसा स्थान जहां अतीत और वर्तमान का मिलन होता है। ये नक्काशियाँ, ये मेरे सपनों से मेल खाती हैं। ये मुझे क्या बताने की कोशिश कर रही हैं? यह स्थान, ये किसी का इंतजार कर रहा था, मेरा। भीतर की हवा ऊर्जा से भारी थी। हर कदम उन्हें एक ऐसे सत्य की ओर खींच रहा था जो सदियों से दफन था। अंधेरे और धुंध के बीच एक संरचना सामने आई, जो प्राचीन रहस्यों को अपने अंदर समेटे हुए थी। यह वही स्थान है जिसने मुझे बुलाया। अगर मैं इसे छूऊं तो क्या होगा? और उसी क्षण सर्वसिद्धि के जीवन का सबसे बड़ा रहस्य जाग उठा। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? अराजकता के बीच सर्वसिद्धि की नियति प्रकट हुई। सर्पों के राजा भगवान शेषनाग प्रकट हुए। सर्वसिद्धि, समय आ गया है। तुम्हें तुम्हारे भाग्य का सामना करना होगा। तुम्हारे अंदर की शक्ति केवल तुम्हारे लिए नहीं, बल्कि इस संसार की रक्षा के लिए है। लेकिन क्यों? मैं कौन हूं और यह शक्ति मुझे क्यों दी गई है? यह शक्ति तुम्हारे भीतर जागृत हुई है, क्योंकि यह सृष्टि तुम्हारी आवश्यकता महसूस कर रही है।
सत्य और असत्य के बीच की लड़ाई में तुम वह दीपक हो जो अंधकार को मिटा सकता है। उस क्षण में सर्वसिद्ध सिर्फ इंसान नहीं रहे, वह एक खोई हुई विरासत के वाहक बन गए। तुमने नाग शक्ति को जगा दिया नश्वर, इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। अगर यह शक्ति मेरी है तो मैं इसका उपयोग अपनी रक्षा के लिए करूंगा। जिसे तुम कमजोर समझते हो वही तुम्हारे विनाश की शुरुआत करेगा। तैयार हो जाओ, क्योंकि अब लड़ाई सिर्फ मेरी नहीं, धर्म और सत्य की है। जग के अंधेरों में पैदा हुआ, जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सारवा सिद्धि जगा ले पता। बदफनी का संतर जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, श्रृंखला से बाहर अभी दीप गया। हीरो भी जो है विलेन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। इस जगह पे आके अब कुछ भी हो सकता, विष से भी ही मुंह पर वचन लगा। सर्वनाश के बीच एक नई शक्ति का उदय हुआ, लेकिन हर शक्ति के साथ आता है एक परीक्षण। जग के अंधेरों में पैदा हुआ, जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा। स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सारवा सिद्धि जगा ले पता। बदफनी का संतर जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया। अंधेरे में भी चमके चमकता हुआ, नागराज की दुनिया में उसका हवा। सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, श्रृंखला से बाहर अभी दीप गया। हीरो भी जो है विलेन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। इस जगह पे आके अब कुछ भी हो सकता, विष से भी ही मुंह पर वचन लगा। सपनों का शहर या दर्द की वादी, दिल से सुनो उसका एक ये साथ बहा। गहराई से उभर कर देखो तो जरा, सन्नाटा भी क्यों चीख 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 ये बता। सूरज की पहली किरणों ने गांव को रोशन किया, लेकिन सन्नाटा टूटने का नाम नहीं ले रहा था। सर्वसिद्धि गिल्ट और उलझन से भरा अपने कंधों पर विनाश का बोझ लिए लौट रहा था। मैंने ये जानबूझकर नहीं किया, सब अचानक हुआ। वही है जिसके शरीर पर वो चमकते निशान हैं।
सुना है इसने जंगल में कुछ अनहोनी देखी। इसके बाद ही सब बदल गया। अरे वाह, ये देखो कौन आया है। इस बार तुमने क्या कर डाला? तुमसे मिलकर अच्छा लगा मेघा। मैंने कुछ ऐसा जगाया जिसे मैं संभाल नहीं पाया। शायद। सर्वसिद्धि, तुम कब समझोगे कि तुम हर चीज में सर के बल कूद पड़ते हो? तुम सोचती हो कि मैंने ये सब जानबूझकर किया। मेरे अंदर कुछ जागा और अब ये रुकने का नाम नहीं ले रहा। मेघा के शब्द अक्सर तलवार से भी ज्यादा तेज होते थे, लेकिन उनके पीछे हमेशा एक ख्याल रहता था। वह सर्वसिद्धि में वह देखती थी जो खुद सर्वसिद्धि नहीं देख पाता था। शायद। सर्वसिद्धि, तुम कब समझोगे कि तुम हर चीज में सर के बल कूद पड़ते हो? बैठो। तुम्हारा चेहरा देखकर लग रहा है कि तुम किसी तूफान से होकर आए हो। ये कलाकृति, ये किसी भी चीज से पुरानी है जो हमने देखी है, और ये तुम्हारे प्रति प्रतिक्रिया कर रही है। इसका मतलब क्या है? मैंने तो कुछ नहीं मांगा था। इसका मतलब है कि तुम्हारा जुड़ाव किसी महान शक्ति से है। नागधारी, ये सिर्फ एक कहानी नहीं है। सर्वसिद्धि, ये अब तुम्हारी सच्चाई है। जैसे ही मेघा ने पुराने स्क्रॉल खोले, उनके शब्द एक शक्ति और जिम्मेदारी की कहानी कहने लगे। सर्वसिद्धि सुन रहा था, लेकिन उसका मन अभी भी उलझा हुआ था। कुछ आ रहा है, देखो, पेड़ों को देखो। ये वही चीज है ना? वही जो तुमने जंगल में देखी थी। नहीं, ये उससे भी बदतर है। ये सिर्फ आ नहीं रहा, ये यहाँ है। अगर ये वैसा ही है जैसा तुमने सामना किया था, तो हम बड़ी मुसीबत में हैं। हवा भारी हो गई थी, जैसे जंगल में कुछ जीवित हो गया हो। एक काली आकृति उभरी, ऐसी ताकत जो गांव वालों ने कभी नहीं देखी थी। नागधारी, तुम कुछ भी नहीं हो। संतुलन टूटेगा। तुम इसे रोक नहीं सकते। जो आने वाला है, सर्वसिद्धि, ध्यान केंद्रित करो। इसे तुम पर हावी मत होने दो। मैं हार नहीं मानता। मैं इस गांव से और न खुद से। गांव अभी सुरक्षित था, फिलहाल के लिए। लेकिन जैसे ही सर्वसिद्धि ने अंधेरे जंगल की ओर देखा, वह जानता था कि असली लड़ाई अभी बाकी है। शंभू
के अंधेरों में पैदा हुआ, जहर नहीं मोहब्बत का रंग चढ़ा, स्नेक का राजा बनता नया योद्धा, सर्व सिद्धि जगा ले पता। संतरा जो हाथ में लिया, दुश्मनों का दिल है उसे काम किया, अंधेरे में भी चमके चमक दवा, नागराज की दुनिया में उसका हवा, सर्वा सिद्धि नागराज का चुना, शिकला से बाहर अभी जीत गया, हीरो भी जो है विलन भी वो बना, कहानी का नया एक कहानी सुना। तेरा के अब कुछ भी हो सकता, विष से वहीन पर वचने लगा, सपनों का शहर या दर्द की वादी, दिल से सुनो उसका एक ये साथ बहा, गहराई से उभर कर देखो तो जरा, सन्नाटा भी क्यों चीख चीख ये बता, कदम जो रखा फिर लौटना न भूलना, नागराज की कहानी रहे सदा सर्वा सिद्धि नागराज।